नमस्कार। आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक्सपेरिमेंट जो है पॉप साउंड एक्सपेरिमेंट, जिसको आप डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन भी बोल सकते हो। और इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए हमें चाहिए HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो 36% कंसनट्रेटेड है, और उसके साथ हमें चाहिए कॉनिकल फ्लास्क, मेजरिंग सिलेंडर एंड लाइटर, और साथ में हमें चाहिए जिंक मेटल। जिंक एक मेटल, उसमें कॉनिकल फ्लास्क में कंसनट्रेटेड HCl डालेंगे। और जैसे ही मैं इसमें HCl डालने के बाद फिर मैं इसमें अगर जिंक डालता हूँ तो आप देखोगे जिंक डालने के बाद इसमें से एकदम से आवाज़ आएगी। पॉप साउंड एक्सपेरिमेंट हम इसको बोलते हैं। अब ध्यान से देखना, जैसे ही मैं इसमें जिंक डालता हूँ तो जिंक डालने से इसमें एक गैस निकलेगी। आप कमेंट कर सकते हो ये कौन सी गैस है। मैंने इस गैस को एक सिलेंडर में इकट्ठा किया। जैसे ही मैं इसके पास आग लेके आता हूँ, ये जो आपने गैस देखी ये थी हाइड्रोजन गैस। और हाइड्रोजन जो गैस है वो सबसे हल्की गैस होती है। हाइड्रोजन गैस ऑडरलेस और कलरलेस होती है। और जैसे ही मैंने इसमें HCl में जिंक को डाला तो डालने के साथ ही इसमें गैस निकली जो थी हाइड्रोजन गैस। और हाइड्रोजन गैस के पास जैसे ही मैंने उसको सिलेंडर में इकट्ठा किया और मैं उसके पास में लाइटर लेके आया तो वो एकदम से धमाके के साथ जलती है। इसी को हम बोलते हैं पॉप साउंड एक्सपेरिमेंट। और ये आप ऐसे भी बोल सकते हो इसको, जैसे ही हम मेटल की एक एसिड के साथ रिएक्शन कराते हैं तो उसमें हाइड्रोजन गैस निकलती है। एक क्वेश्चन भी पूछा जाता है, बड़ा फेमस क्वेश्चन है कि बताइए कि मेटल की जब एसिड के साथ रिएक्शन होती है तो कौन सी गैस निकलती है। वो है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन गैस निकलने के बाद हमारे पास कॉनिकल फ्लास्क में बचा जिंक क्लोराइड। अब ये जिंक क्लोराइड बना कैसे। देखिए, मैंने सबसे पहले कॉनिकल फ्लास्क में HCl डाला था और HCl के बाद मैंने इसमें जिंक मेटल को डाला। देखिए, जिंक मेटल जो है वो मोर रिएक्टिव एलिमेंट है रादर देन हाइड्रोजन गैस। तो उसने किया क्या, मोर रिएक्टिव एलिमेंट ने लेस रिएक्टिव एलिमेंट को डिस्प्लेस कर दिया। इसी को हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। जिंक क्लोराइड का हम यूज कर सकते हैं एज ए इलेक्ट्रोलाइट में। बैटरी के इलेक्ट्रोलाइट में हम जिंक क्लोराइड का यूज कर सकते हैं, और ड्यूडेंट्स में भी इसका यूज किया जा सकता है क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होता है और इसलिए इसका ड्यूडेंट में भी यूज किया जा सकता है।